सही है। तो ओके गाइस कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आप देख जी रहे बुधा हैं खुश मिस्टर रहो तबीयत सही प्रोफेसर है। चैनल। मिस्टर प्रोफेसर चैनल पे फर्स्ट गेम प्ले है ये, और रैंडम ही ये ओ लाल तीर है। कुछ फ्रेंड्स जो पहले से ऐड हैं मेरे साथ, उनके जी साथ बुधाएं गेम हो वैसा रही खुश है। है तबीयत सही है। और इनको पहले बंद करता हूँ जी। तो आप देख रहे हैं मिस्टर प्रोफेसर और ये मेरा फर्स्ट गेम प्ले है। तो देखते हैं कि कैसा लगता है। रैंडम फर्स्ट टाइम तो शायद रैंडम ही लगा रहे हैं ये लोग, और साथ भी शायद फर्स्ट टाइम ही खेल रहा हूँ। एडिट हैं बहुत से फ्रेंड्स पहले से ऐड हैं, लेकिन ना उनके साथ ज़्यादा गेम वगैरह नहीं करता किसी के साथ, और वैसे भी गेम बहुत कम करता हूँ। तो अभी लगा रहे हैं गेम, चेक करते हैं क्या बनता है, खेल पाते हैं नहीं खेल पाते। ये 4th एनिवर्सरी का न्यू आया है इसका। मैं गेम का माइक ओपन नहीं कर रहा क्योंकि फिर उनके पास भी आवाज़ें पहुंच जाएंगी, बाद में ओपन कर लेंगे। Allah ba thagoran jante thai dost na साउंड कम करते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा शोर आ रहा है उनका। number 3 hello मुझे hello number खेलने 3 वगैरह hello नहीं आती इतनी, I guess बस ट्राई कर रहा हूँ। बस अच्छी खेल It is showtime. चलता है, गेम में नहीं चलता सही। हाय नंबर 3 नंबर 4 कैसे हो भाई? Enemies ahead. देखते हैं कहाँ खुलता है, पता नहीं कहाँ पे। नहीं बस इसमें के ऊपर ऊपर आ रहा है ये। चलो बीमारी हमें दलाऊं सही है। कहीं बाहर है, देखते हैं। एक ऊपर सही से एक दूसरा अभी बाकी नीचे बैठ के हाँ बीर हो तो भाई हमारा संगत है असने तुम ही है। आपको कने हमारे ऐसा मत खाना ना देनी है बस तो नहीं। थोड़ा और भाई यार। उड़ा ला दिया। बे जल्दी आ। जल्दी ले बंदा ही नेक्स्ट बंदा वन मानो। ये लो। कथा खत्म। बता दिए जब नंबर था। ये किधर उतर है, ये किधर उतर है। चलो चलते हैं, देखते हैं यहाँ पे क्या छे होता है हमारे साथ। hello na kush tu dar India छत पे जाई ये ऊपर से कार ले लेके हमने आता है नया दबा। लाना गाना किना हमने जो touch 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 बच्चा touch आह जो ना तो नहीं क्यों खैर ये ऊपर से हमारा जो फुल भी करने का नेक्स्ट किला कद्दू होगा को वो पता नीचे दो यहीं पे आएगा। कद्दू दी तो बता था। छत पे उतरने का फायदा कद्दू की नहीं तो है, चलो वाला लाइन हमारा फुल करने का बना कुछ भी नहीं मिला। चलो जी, इसके पेल देंगे भाई, पेल देंगे बस, कोई मिले सही। मर्द करके किल्ले खाना आता बेटा। अभी फर्स्ट गेम लगाई है ना, इसलिए ये थोड़ा अच्छा अच्छा साफ सीधा था हो बात जाए क्लियर फिर चलते हैं। हर कमार खेरा जे बुझा लाना। 2x ते कासे दे बेटा। बस भी मिल पीटी गई का है। पीटी है ये नीचे कोई अच्छा दे दो ना कारा में। नीचे कोई आ चुका है। खैर भाई खैर है आप सुनाओ कैसे हो? यार लैग बहुत हो रही है, गेम बहुत ज़्यादा लैग हो रही है। जी बात तो करो भाई कहाँ गए? कहाँ चला नहीं? मैं बताएं चल कोई रहा पता नहीं चल रहा गेम चल कैसे रही है। नहीं बताए ये देखो कितनी लैग हो रही है गेम। चल रहा बस अब दुनिया गाला नहीं फंसी। बिहार बिहार साइकिल है चढ़ू बिहार हमसे बिहार साइकिल तो कार्य चेक या बिहार तो बंदा ऊपर है
नंबर 4 होता है यार मर तू قدام طش ये गया किधर? Enemies ahead! भाई ट्राई तो किया, गेम नहीं सही चल रही यार, क्या इशू है? यूज ही लेके घूम रहा है ये तो। لا गाड़ी है मेरे टेम्पलेट गाड़ी भी नहीं मिल यार रहा यार गेम चेक करो कैसे चल रही है, मुझे गाड़ी समझ है नहीं आ गाड़ी आ रही है सब गाड़ी भी दी है कि ये गेम ऐसे कैसे चल रही है। मेरा मिस्किन फदल सिक्का फदल जब सारा अपनी स्कॉट होगी ना तब ज़्यादा सिक्का मज़ा बाद आएगा में नहीं था खेलने का। अभी ऐसे दूसरों के साथ खेलने का ना इतना मज़ा नहीं आता, ना उनसे सही से अच्छा बात रहता कर है मैंने कहा सकते रहा हैं हूँ ना कुछ। मेरे एमएन के जो कद्दू भी तो फदल रहता है जाए यार ये हवा मुट्ठो खाने नहीं मत कहिए, नंबर कहाँ है बेव है ना छोरा बको तीर से हो जाता मुझे पता है गेम प्ले का इतना इधर मज़ा तो तो नहीं आकर जाना आएगा। मैं ना चलो जब जहाँ से बंदे मिलेंगे ना वहाँ से फिर वीडियो स्टार्ट आए करते हैं। नंबर 3 नंबर 4 कैसे हो भाई बात तो ओपी पॉपुलर हुई, है बाबा प्योर टोपी हुआ है, मैं क्लियर मैं बस पता ना नहीं ना रिकॉर्ड नहीं हुआ क्योंकि गेम बहुत ज़्यादा लैग हो रही थी, इसे चल ये नहीं रे रही खान थी, है आपने रिकॉर्डिंग मैंने बंद कर दी। नंबर 4 इधर गाड़ी आया आपने देखा है अरे खड्डा से खरे यहाँ खो रही थी थम नहीं थी ये सब गए हाँ नाम तर भला है ना था तो ना आउट भी है जल्दी हम बैग फुल हुआ पड़ा है, नेटवर्क कर कोड मैं पड़ी कनेक्ट है तो इसमें। आप पूरा इंजन देना बजा आओ सलू मना खबर है नेटवर्क कारण खाना है अल्लाह कसम बस गुड बुको लंडा वर गए इंदा बयान है नहीं था ना चलो अभी अपनी एक गाड़ी अंतर लेते आला हैं और जाकर साथ वालों को रिकॉल क्या है ता करते हैं। बयान इंदा होटल है बयान रिकॉल होटल पॉइंट काफ़ी दूर। अरे खबर है चिता में कोई ज़्यादा फास्ट नहीं है, बस Please ज़्यादा recall me. Got it. नंबर 4 को छोरा Please recall me. पर ब्राउन क्लियर है माना है ना यार नंबर 4 ये क्लियर है ओ खान है क्लियर है या अच्छू है मां तो बोट हूं अरे तो नंबर 2 पे जी है आवाज समझ में आ रिकॉल पॉइंट में पहुंच रहा हूँ लेकिन मुझे नहीं लगता कि पता नहीं मैं बच पाऊंगा या नहीं। रिकॉल पॉइंट किधर है तो बाप दिन 15 हूं यार, अभी भी आ गए। Please recall me. जा रहा हूँ यार रिकॉल करने, सब्र भी तो होता है। गेम पहले ही नहीं चल रही सही। ना सिर्फ जाओ I'm recalling a teammate. लो जी, हमने टीममेट होने का फर्ज अदा कर Thanks. दिया। यार क्या ये गेम चल रही है। बहुत बुरी गेम चल रही है गाइस, बहुत ज़्यादा बुरी।
अरे कोशिश साईं बची रहो छा तकड़ा न कने वो भी शायद रिकॉल पॉइंट पे गए हैं ओए तकड़ा न कने रहो बची ठीक है लो एक उधर से और एक उधर से बंदा यहाँ पे करे तो करे क्या आ रहा हूँ Help! ये वैसे ओपन में जाकर तो नहीं फाइट ले सकते ना किसी से मार खाएगा नंबर 4 यार माना यार ये कोई नजर नहीं आ रहा पीछे होना पड़ेगा पीछे होना पड़ेगा यार गाइस यार इतना पूरा गेम क्या यार गेम बहुत ज़्यादा बुरी चल रही थी बहुत बुरी बहुत ज़्यादा बुरी गेम इतनी लैग गेम समझ नहीं आ रही कि इतनी क्यों लैग हो रही थी बस ये चीज़ जो है ना इस सीन का मजा बाकी छोड़ तो सब डांस तो ऐसे कर रहे हैं जैसे चिकन डिनर निकाला तो भाई चले आज क्या गेम प्ले यहीं पे एंड करते हैं गेम बहुत बुरी चल रही है और खेलने का गेम खेली है एंड करते हैं इसके साथ ही मैं अटैच करूँगा हैवी बाइक वाली वीडियो वो अपनी तो नहीं है लेकिन इंशाल्लाह एक ना एक दिन हम अपनी भी लेंगे और उस पर फिर राइड करेंगे घूमेंगे व्लॉग्स करेंगे बहुत मज़ा आएगा लेकिन अभी फ़िलहाल अपनी नहीं है अभी फ़िलहाल कोई और किसी की थी तो बस जस्ट उसकी वीडियो बनाई है लेकिन मज़ा जो आया ना उसका कमाल तो आज का गेम प्ले यहीं पे एंड करते हैं वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना नहीं भूलना आप लोगों की सपोर्ट है आप लोगों का प्यार है और नेक्स्ट हम गेम प्ले किया करेंगे कोशिश करेंगे बेहतर हो ये बहुत बकवास गेम प्ले हुआ है गेम का बिल्कुल मज़ा नहीं आया मुझे मज़ा नहीं आया तो आप लोगों को क्या मज़ा आया होगा तो चलें जी ओके अल्लाह हाफिज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में